الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب ذو الجلال ہم سب کا تنہا خالق ہم سب کا تنہا مالک اور ہم سب کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر ایک عبادت ہماری ہر ایک ریاضت اور تمام انسانوں اور جنوں کی بندگی کا اکیلا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا اپنی عبادت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں ہمیں بھیجا جس کی بندگی میری اور آپ کی دنیا سوارتی ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہم سب کی آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری رہنمائی رہبری کے لیے اپنے دین کو پہنچانے کے لیے ہدایت کا راستہ انسانوں کو سکھلانے بتلانے کے لیے اور ہدایت کے راستے پر عمل پیرا ہو کر عملی نمونہ بن کر دکھلانے کے لیے دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی ہر بات کو
बड़ी वजाहत के साथ हम और आपको समझाया, सिखलाया, ताकि हम और आप अल्लाह तबारक व तआला के अच्छे बंदे बनकर ज़िंदगी गुजार सकें, ताकि हम और आप इस दुनिया के बेहतर इंसान बनकर ज़िंदगी गुजार सकें, ताकि हम और आप आखिरत में जहन्नम से नजात पाकर अल्लाह तबारक व तआला की जन्नत के मुस्तहिक करार पा सकें। हाज़िरीन जुमा, दीन इस्लाम अल्लाह तबारक व तआला का पसंदीदा दीन है, अकेला दीन है जो अल्लाह ताला के पास काबिल कबूल करार पाएगा। ये दीन जिसे अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाए वो दुनिया का सबसे खुश नसीब इंसान है, और जो इस दीन से महरूम कर दिया जाए वो दुनिया की सारी नेमतों से मालामाल हो तब भी दुनिया का बदकिस्मत तरीन इंसान है। इस दुनिया में नबूवत के दर्जे के बाद अगर कोई दर्जा मुसलमान के लिए, एक इंसान के लिए फजीलत का है, तो वो ये कि अल्लाह का बंदा है, वो एक मुसलमान है। इस दुनिया में मिलने वाली नेमतों में से इंतहाई गैर मामूली नेमत इस्लाम है। इस इस्लाम में अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी खूबियां, बड़े कमालात रखे हैं। यह इस्लाम हमारी और आपकी दुनिया को संवारता है, हमें बनाता है, हमारे जाहिर व बातिन को साफ करता है, महज़ब बनाता है। यह इस्लाम हम और आपको अल्लाह ताला का बेहतर बंदा बनने के साथ साथ इस दुनिया का बेहतर से बेहतर इंसान बनने की तरगीब देता है। हम और आपको हर तरह से ये इस्लाम बनाता है, हर तरह से इस्लाम मुझको और आपको संवारता है। हमारी और आपकी इस दुनिया से आगे बढ़कर ये इस्लाम आखिरत में जहां नफसी नफसी का आलम होगा, हर कोई अपनी नजात के लिए परेशान होगा, उस माहौल में नजात दिलाने का सबब बनता है, मेरी और आपकी आखिरत में कामयाबी और कामरानी की जमानत बनता है। इस्लाम की ये हैसियत, दीन इस्लाम का ये मुकाम, ये दर्जा हर मुसलमान जानता है, और इसीलिए वो मुसलमान है, वो जानता है कि मुसलमान होकर ही मेरी आखिरत संवर सकती है, और मुसलमान रहकर ही मैं एक अच्छा इंसान बन सकता हूं। एक मुसलमान की हैसियत से तकरीबन मुसलमान ये बात जानते हैं, मानते हैं, और इसीलिए अपनी इस्तेताद भर इस्लाम की पाबंदी करने की कोशिश करते हैं। लेकिन वहीं ये हकीकत भी हम और आप जानते हैं कि हमारे और आपका ये जो बंदगी का रास्ता है, अल्लाह तबारक व तआला की फरमा बरदारी का ये जो रास्ता हम और आप अपनाए हुए हैं, इस रास्ते से अक्सर व बेशतर हम बहक जाते हैं, भटक जाते हैं, हमसे हमारा तकवा छीन जाता है, हम तकवे से ताल्लुक तोड़ बैठते हैं, और अल्लाह ना करे अगर अल्लाह ताला का फजलो करम ना हो तो ये भी नौबत आती है कि नबी अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया कि युस्बिहु अर्रजुल मुमिना व युमसी काफिरा, कि बंदा सुबह में मोमिन रहता है, शाम होने होने तक वो ईमान की दौलत गवा बैठता है, व युमसी मुमिना व युस्बिहु काफिरा, शाम में तो वो ईमान वाला रहता है, सुबह होते होते उसका इस्लाम उसका साथ छोड़ जाता है। ऐसे भी हालात होते हैं इस दुनिया के अंदर, ऐसी मिसालें हम और आपको मिलती हैं। भाइयों, जब यह हकीकत इस्लाम ने हमें बताई कि इस्लाम सबसे बड़ी दौलत भी है, और यह दौलत कभी भी छिन सकती है, घट सकती है, कमी आ सकती है, तो इसका मतलब यह हुआ कि एक अकलमंद मुसलमान का यह तकाजा है कि वह अपने दीनों ईमान के तहफ्फुज की फिक्र करे, अपने दीनों ईमान की हिफाजत की फिक्र करे। यह ऐसी कोई दौलत नहीं है कि आप अपने आप को मुसलमान मान लिए तो अब यह आपके साथ हमेशा रहेगी, नहीं। जिस तरह हम और आप अपनी जायदाद की हिफाजत करते हैं, लाजिमी कागजात बनाकर अपने दौलत की हिफाजत करते हैं, तिजोरियां बनाकर, बैंक बैलेंस बनाकर, कहीं महफूज रखकर, जिस तरह हम अपनी औलाद की हिफाजत करते हैं अपने घरों में या मुनासिब माहौल में उनको रखकर, जिस तरह हम और आप अपनी दुनिया की सारी नेमतों का तहफ्फुज करते हैं, यह सबक एक मुसलमान को याद रहना चाहिए कि ईमान की हिफाजत करना भी ये मेरा और आपका एक फर्ज है। हमें अपने ईमान की हिफाजत की फिक्र करनी चाहिए, अपने ईमान का तहफ्फुज करना चाहिए, अपने ईमान को महफूज रखने की कोशिश करनी चाहिए।
और जब हम इस पहलू से अपनी जिम्मेदारी का जायजा लेते हैं तो भाइयों आज एक सबसे बड़ा मसला ये नजर आता है कि हम मुसलमान उतने हैं जितना हमसे हो सका, जिस माहौल में रहे उस माहौल के हम मुसलमान हैं, मस्जिद में रहे तो पाबंद मुसलमान हैं, बाजार में गए तो बाजार हमारे ईमान का दर्जा तय करता है, दोस्तों की महफिल में रहते हैं तो दोस्तों की महफिल तय करती है कि हम किस दर्जे के मुसलमान हैं, और वहीं फिस्को फजूर के मुकामात पे रहें वो मुकामात तय करते हैं कि हम किस दर्जे के मुसलमान हैं। इस्लाम ये बताता है कि मुसलमान वो होता है जो अपने ईमान की हिफाजत खुद करता है और अपने ईमान का दर्जा अल्लाह की तौफीक के बाद खुद मुतय्यन करता है, और अपने लिए जो दर्जा मुतय्यन करता है उस दर्जे की हिफाजत वो मस्जिद में भी करता है, वो बाजार में भी करता है, वो अपने घर में भी करता है, दोस्त अहबाब की महफिल में भी करता है, बाजारों में भी करता है, फिस्को फजूर के मुकाम से गुजर हो रहा है वहां से भी करता है, हर जगह वो अपने ईमान के तई फिक्रमंद रहता है, अपने ईमान की हिफाजत की फिक्र करता है। भाइयों आज सबसे पहले जो सबक आप हजरात को मैं याद दिलाना चाहता हूं वो यही है कि अपने ईमान की हिफाजत का मामला, अपने ईमान की दर्जा बंदी का मामला माहौल पे ना छोड़े, दोस्तों पे ना छोड़े, आपके हालात पे ना छोड़े, आप अपनी जिंदगी के मसाइल पे ना छोड़े कि कभी आप एकदम आला दर्जे के ईमान वाले नजर आए और जरा सा मुकाम बदले तो ईमान भी उतना ही घट जाए कि जहां रहे वहां का रंग हम पे चढ़ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम अपने तौर पर कोशिश करें कि जहां रहेंगे अल्लाह के बंदे बनकर रहेंगे। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबी को नसीहत करते हुए फरमाया, इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंत, तुम जहां कहीं रहो अल्लाह तबारक व तआला का तकवा इख्तियार करो, तुम्हारा तकवा तुम्हारे साथ रहना चाहिए, जमानो मकान से तुम्हारा तकवा नहीं बदलना चाहिए, तुम्हारा तकवा तुम्हारा साथी रहे, जगह बदलेगी तुम नहीं बदलोगे, मुकाम बदलेगा अपने तकवे को तुम नहीं छोड़ोगे, अपनी बंदगी की हिफाजत तुम करोगे, ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी बनती है, हमें इसकी फिक्र करनी चाहिए। भाइयों आज की इस खुतबे जुमा में सबसे पहला सबक आप हजरात और खवातीन को यही याद दिलाना चाहता हूं कि अपने ईमान का दर्जा अल्लाह की तौफीक के बाद हम तय करें, हमारे हालात, हमारे दोस्त अहबाब, हमारा माहौल, हमारी जिंदगी के मसाइल, हमारी खुशी, हमारा गम, हमारी परेशानी, हमारे मसाइल, ये सारी चीजें मुझको और आपको बंदगी के राह से ना हटाएं, बल्कि हम हर मामले में अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी का पहलू तलाश कर जीने वाले बने। हाजिर गिरामी, ये पहला सबक है जो मुझे आप हजरात को याद दिलाना था, आपके सामने जिसका तज़किरा करना था। इस बुनियादी सबक की याद दिलाने के बाद दूसरी अहम बात जो आज के इस खुतबे में याद दिलाना चाहता हूं वो ये कि भाइयों ये दीन देने इस्लाम इतना प्यारा दीन है, इतना अच्छा दीन है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस दीन में खुद हमारे अपने दीन की हिफाजत के असबाब फराहम कर दिए। इस दीन ने खुद हमें सिखाया है कि हम और आप अपने दीन और ईमान की हिफाजत कैसे कर सकते हैं, कैसे हम अपने ईमान को महफूज रखें, अपने इस्लाम का तहफ्फुज कर सकें, अपने तकवे को बचा कर रखें, अपनी दीनदारी को बाकी रखें, कैसे हम अपने आप की हिफाजत करें, अपने दीन और ईमान की हिफाजत करें, ये भी ये इस्लाम हम और आपको सिखाता है। और आज ऐसी ही एक अहम तालीम आप हजरात और ख्वातीन को याद दिलाना चाहता हूं कि भाइयों इस्लामी शरीयत मुझको और आपको बताती है कि देखो तुम्हारा ताल्लुक मस्जिदों से बड़ा गहरा होना चाहिए, तुम्हारा ताल्लुक अल्लाह ताला के इन घरों से बड़ा मजबूत रहना चाहिए, इसलिए कि जिस कदर तुम्हारा ताल्लुक मस्जिदों से महफूज रहेगा उसी कदर तुम्हारा दीनों ईमान महफूज रहेगा। हम और आप अपने दीन और ईमान की हिफाजत के लिए फिक्रमंद हैं तो फिर हमें कहां से शुरुआत करनी चाहिए? अल्लाह की तौफीक के बाद यह बुनियादी मसला हमें संभालना चाहिए कि हमारा मस्जिदों से रिश्ता कैसा है, मस्जिदों से हमारा ताल्लुक कैसा है। और ख्वातीन के लिए खास तौर पर, मस्जिदों में आने वाली अगर हैं गुंजाइश है तो उनके लिए भी फजीलत है, लेकिन औरतों के लिए उनके घर ज्यादा बेहतर है। अहले इल्म ने लिखा कि औरत को यह देखना चाहिए कि पंच वक्ता उसकी नमाजों का जो मुकाम है उस मुकाम से उसका रिश्ता कितना मजबूत है, जिस जगह वो नमाज पढ़ती है, जिस जगह वो बैठकर अल्लाह का जिक्र करती है, जिस जगह वो अल्लाह तबारक व तआला के लिए कुरान की तिलावत करती है उस मुकाम से उसका रिश्ता कितना मजबूत है, इस पहलू को देखना चाहिए। अहले इल्म ने यह बात बयान की है कि असल में दीनों ईमान के तहफ्फुज़ का बड़ा गहरा ताल्लुक मस्जिदों से जुड़ने में है। आज
मैं आप हजरात और ख्वातीन को यही सबक याद दिलाना चाहता हूं कि हमारे समाज और मुआशरे में मस्जिदों से ताल्लुक कमजोर से कमजोर होता चला जा रहा है, घटता जा रहा है, कम से कम होता जा रहा है, लोग दूर होते जा रहे हैं। बसा औकात बाज़ लोगों को मस्जिद की शक्ल सिर्फ जुमा के दिन नजर आती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जहां दीनों ईमान के तहफ्फुज़ की बुनियाद है, ऐसे अहम मरकज, ऐसे अहम मुकाम से हमारा रिश्ता हफ्तावारी हो जाए, हफ्ते में एक बार का हो जाए, तो फिर बताओ हम और आप अपने दीन और ईमान की हिफाजत के सिलसिले में किस कदर फिक्रमंद हैं। मैं आपको कुरान और सुन्नत की आयत और अहादीस की रोशनी में इस बुनियादी मसले की अहमियत वाजह करना चाहता हूं। सुने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मसले की अहमियत कैसे बयान फरमाई। सुनन की रिवायत है कि अमर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिबिना इल मसाजिद फि दूर। नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने इस बात का हुक्म दिया कि जब मोहल्ले बसाए जाएं, बस्तियां बसाई जाएं, तो मोहल्ले में मस्जिद जरूर तामीर की जाए। क्यों? इसलिए कि जिस मोहल्ले में मस्जिद तामीर होती है, उस मस्जिद का खैर पूरे मोहल्ले, पूरी बस्ती तक पहुंचता है, और जिस मोहल्ले के लोगों का मस्जिद से गहरा रिश्ता होता है, अल्लाह के फजलो करम के बाद मस्जिद से उनका यह रिश्ता उनके दीनों ईमान की हिफाजत का जरिया बन जाती है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का हुक्म दिया कि जब बस्तियां आबाद की जाएं, जब मोहल्ले तामीर किए जाएं, तो फिर उनमें मस्जिदों की तामीर का एहतमाम किया जाए। इसीलिए देखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना पहुंचते हैं। मदीना पहुंचकर सबसे पहला काम नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने किया वो यही था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी का संगे बुनियाद रखा। सहाबा के साथ मिलकर पत्थर अपने कांधे पर ढोकर खुद नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने मस्जिद नबवी की तामीर फरमाई। इसलिए कि यहां से एक नए मुआशरे की बुनियाद पड़ रही है, यहां से एक इस्लामी सल्तनत की बुनियाद पड़ रही है, यहां से एक बस्ती का आगाज हो रहा जा रहा है। वो बस्ती जिसकी बुनियाद ईमान पर है, इस्लाम का जो किला बनने जा रहा है, उसका आगाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद से किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद से उसका आगाज किया। वजह क्या है कि जिस समाज में मस्जिद से ताल्लुक मजबूत होता है, वो समाज मजबूत होता है। जिस समाज में मस्जिद की बुनियादें मजबूत रखी जाती हैं और मस्जिदों से ताल्लुक मजबूत रखा जाता है, वहां पर लोगों के अंदर दीन और ईमान के तहफ्फुज़ का एहसास होता है और वो लोग अपने दीन के तहत संजीदा रहते हैं। भाइयों, बाज़ अहले इल्म ने लिखा है कि ये पंच वक्ता नमाजें जो अल्लाह ताला ने मर्दों पर बाजमात फर्ज की हैं, इसकी कई हिकमतें, इनमें कई हिकमतें पोशीदा हैं। उनमें से एक हिकमत यह भी है कि पंच वक्ता मस्जिद में आके नमाज पढ़ने वाला जो मर्द होता है, पंच वक्ता नमाज मस्जिद में जब पढ़ता है, उसकी जिंदगी पे इस पंच वक्ता हाजिरी का असर जरूर होता है। आप नोट करके देखें, पांच वक्ता नमाजें आप जब मस्जिदों में पढ़ा करते हैं, पंच वक्ता नमाजें जब आप घरों में पढ़ा करते हैं, तो आपके अपनी ईमानी कैफियत में क्या फर्क होता है, आप खुद अपनी जिंदगी के अंदर महसूस करके देखें। आप खुद अपनी जिंदगियों का मुहासबा करके देखें, मस्जिदों से यह ताल्लुक आपके अपनी जिंदगी में किस कदर ज्यादा असर दिखलाता है। यह पंच वक्ता नमाजों की हाजिरी, यह नमाजों की हाजिरी है, यह अल्लाह का हुक्म है, यह फर्ज है, यह साथ में मेरे और आपके दीन और ईमान के तहफ्फुज का जरिया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मशहूर और मारूफ हदीस में, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सात किस्म के लोगों को अल्लाह ताला अर्श के साए तले जगह देगा, यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुह, जिस दिन उस साए के अलावा कोई साया नहीं होगा, सात खुश नसीबों को अल्लाह ताला अपने अर्श के साए तले मैदान महशर में, जब नफसी नफसी का आलम होगा, लोग पसीने में डूबे हुए होंगे, ऐसे माहौल में अल्लाह ताला जो है पनाह देगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन सात खुशकिस्मत लोगों में से एक का तज़किरा करते हुए फरमाया, व रजुलुन क़ल्बुहु मुअल्लक़ुन बिल मसाजिद, वो आदमी भी है जिसका दिल मस्जिदों में अटका रहता है, वो आदमी है जिसका ताल्लुक़ खातिर दिली रिश्ता मस्जिदों से जुड़ा रहता है, और जब दिली रिश्ता जुड़ा रहता है तो वह खुद भी आने जाने वाला, मस्जिदों से गहरा ताल्लुक रखने वाला होता है। अलैल ने लिखा है कि ये सात बातें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में बयान की हैं, ये अपने आप में बहुत बड़ी नेकी है, ये अपने आप में बहुत बड़ी नेकी है, और साथ में ये कई दीगर नेकियों की कुंजी है, चावी है, और कई बुराइयों का दरवाजा बंद करने का सबब है। आप और मैं
अगर इन मस्जिदों में हाजिरी मस्जिदों से अपने ताल्लुक का जायजा ले लेंगे तो फिर होगा क्या, सीधे सीधे होगा ये कि ये ताल्लुक हमारे और आपके हालात सुधारेगा, हम और आपको नेकियों की तरफ आगे बढ़ने वाला बनाएगा, बुराइयों से रोकने वाला बनाएगा। आज आप देखो बाजार से हमारा रिश्ता ज्यादा गहरा होता है, झूठ बोलना आसान हो जाता है। बेदीन दोस्तों के साथ अगर हमारा उठना बैठना होता है, दीन पे अमल करना मुश्किल हो जाता है, बुराइयां आसान हो जाती हैं। टीवी कल्चर फिल्में सीरियल वगैरह वगैरह से रिश्ता हो, गुनाह फिर कभी हमें गुनाह नहीं लगता। याद रखो भाइयों, वो शर हैं, शर के मुकामात हैं, तो फिर वहां से शर की तरगीब मिलेगी। अगर थोड़ा सा नहीं, अगर आप इस्लाम ने जितना कहा है उतना रिश्ता मस्जिद से जोड़ लेंगे, इसका खैर भी आपकी मेरी जिंदगी के अंदर नजर आएगा, इसका असर भी मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर नजर आएगा। और आज के दौर में हमारा और आपका इस हैसियत से मुहासबा करने की हमें जरूरत है कि आज हमारा रिश्ता मस्जिदों से कैसा रह गया है। मस्जिदों से ताल्लुक एक तो पंच वक्ता नमाजों के लिए होता है, मस्जिदों का से ताल्लुक दीगर औकात में अल्लाह ताला की इबादत के लिए होता है, मस्जिदों से ताल्लुक कुरान की तिलावत यहां आकर बैठकर करने के लिए होता है, मस्जिदों से ताल्लुक यहां आकर दीन सीखने के लिए होता है। एक मुसलमान का ताल्लुक अलग अलग हैसियतों से, अलग अलग हवालों से मस्जिद से उसका रिश्ता बड़ा गहरा होता है। वो मुसलमान बड़े खसारे में है, वो मुसलमान बड़े नुकसान में है जिसकी मस्जिद में हाजिरी सिर्फ जुमा के दिन होती हो या हफ्ते में इक्का दुक्का किसी दिन होती हो। मस्जिदों की हाजिरी ये हमारे और आपके दीनों ईमान के तहफ्फुज का जरिया है। भाइयों, आज हम और आप अपने नफ्स का मुहासबा करके देखें, क्या वाकई मानों में हम और आप मस्जिदों को आबाद करने वाले लोगों में से, क्या हम और आप वाकई मानों में मस्जिदों को आबाद रखने वाले या मस्जिदों में हाजिरी देने वाले लोगों में से हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी देखो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी किस किस हैसियत से आप नमूना थे। आप हुक्मरान भी हैं, आप कई हैसियतें अपनी रखते हैं, लेकिन इन सारी मसरूफियतों के बावजूद आपका मस्जिद से रिश्ता बड़ा गहरा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक बड़ा गहरा है। अल्लाह के नबी सफर से वापस लौटते थे, अल्लाह के नबी सबसे पहले मस्जिद में आते, मस्जिद में नमाज दो रकात अदा करके फिर घर जाया करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिश्ता सुबह शाम का रिश्ता आप देखो, सारी जिंदगी में कितना गहरा रिश्ता अल्लाह के नबी का मस्जिद से था। भाइयों, ये गलत तसव्वुर है कि मस्जिद में हमेशा रहना ये इमाम और मुअज्जिन का काम है या बूढ़ों का काम है, रिटायर्ड लोगों का काम है। याद रखो, मस्जिद से ताल्लुक ईमान वाला होने की अलामत है, मस्जिद से ताल्लुक ईमान वाला होने की अलामत है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह मन आमन बिल्लाह वल्यौम अल-आखिर व अकाम अस-सला। अल्लाह तआला ने फरमाया कि मस्जिदों को आबाद करने वाले तो वो लोग हुआ करते हैं जो ईमान वाले होते हैं, नमाज कायम करने वाले होते हैं, ज़कात देने वाले होते हैं और अल्लाह के अलावा किसी और से डरने वाले नहीं होते। बाज़ अहले इल्म ने उसे यूं भी कहा कि जिस आदमी का मस्जिद से रिश्ता गहरा होता है उसका ईमान महफूज होता है, उसकी नमाज महफूज होती है, वो ज़कात माल ज़कात देता है, माल के फितने से महफूज रखा जाता है। वलम यख्श इल्लल्लाह, गैरुल्लाह के डर से बचा लिया जाता है। जिसका ताल्लुक मस्जिदों से होता है अल्लाह ताला उसको निडर बनाता है, हिम्मत वाला बनाता है, हौसला वाला बनाता है। और आगे अल्लाह ताला ने फरमाया, फअसा उलाइका अन यकूनु मिनल मुहतदीन, कहा मस्जिदों को आबाद करने वाले ही हिदायत याफ्ता हैं, ये इस बात का सबूत है। हम हिदायत याफ्ता हैं, हम हिदायत याफ्ता हैं, हमारा रिश्ता मस्जिदों से गहरा होना चाहिए, हमारा ताल्लुक मस्जिदों से बड़ा मजबूत होना चाहिए। भाइयों, कुरान और सुन्नत के आयात और अहादीस का अगर मैं हवाला देता जाऊं, यकीन माने कुरान और सुन्नत में बिला मुबालगा बीसियों हवाले ऐसे हैं जो मस्जिदों को आबाद करने की तरगीब दिलाते हैं, बीसियों हवाले। जो आयत करीमा मैंने आप हजरात के सामने खुतबा मसनूना के आगाज में पढ़ी, उसमें अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, सूरह नूर की आयत है, इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया, फी बुयूतिन अदिन अल्लाहु अन तुरफा व युज़कर फीहा इस्मु। इस आयत से पहले अल्लाह ताला ने, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ध, अल्लाह आसमान और जमीन का नूर है, और आखिर की आयत में कहा, यहदिल्लाहु लिनूरिही मन यशा, ये नूर अल्लाह ताला अपने बंदों में से जिसे चाहे देता है। इसका तज़किरा करते हुए कहा कि वो लोग कहां होते हैं जो अल्लाह ताला की इस नूर के मुस्तहिक होते हैं, कहा फी बुयूतिन, उन घरों में रहने वाले होते हैं। ये अल्लाह का नूर पाने वाले,
अल्लाह की रोशनी हासिल करने वाले ये कहां होते हैं? कहां? ये उन घरों में होते हैं जिन घरों के बारे में अल्लाह ने कहा कि उनको बुलंद किया जाए, सुबह शाम उसमें अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र किया जाए, यानी मस्जिदों में रहा करते हैं। इस आयत का सीधा पैगाम यह है कि अल्लाह ताला की तरफ से नूर अगर चाहिए, रोशनी चाहिए, नूरे बसीरत चाहिए, नूरे हिदायत चाहिए, अल्लाह ताला की तरफ से जाहिर और बातिन का नूर चाहिए, आपके मेरे चेहरे पे नूर चाहिए, हमारी और आपकी जिंदगियों में नूर चाहिए, रोशनी में हम नहाना अगर चाहते हैं, इस्लाम कहता है ये नूर बढ़ता है अल्लाह ताला के घरों में। फी बुयूतिन अज़िनल्लाहु अन तुरफा व युज़कर फीह इस्मुह, इन घरों के अंदर अल्लाह ताला की रोशनी बढ़ती है। आप और मैं अपने घरों को बड़े बड़े चिरागों से रोशन कर लें, खूब ज्यादा वॉल्ट की लाइट अगर जला लें, या अपने घरों पे आप बहुत ज्यादा चरागा कर लें, वो रोशनी आपको उतना रोशन नहीं कर पाएगी। बजाहिर चमकते इन दरों दीवार के अंदर दिल की तारीकी हम और आपको बेचैन रखेगी। मस्जिदों में आएंगे, इन मस्जिदों का नूर हमें अंदर से ऐसे मुनव्वर करेगा, तंग खोटरी में भी अगर कैद खाने में भी होंगे, रोशनी में नहाए हुए हम और आप होंगे। इस्लाम ये कहता है कि इन घरों के अंदर, इन मस्जिदों के अंदर अल्लाह ताला को वो नूर बढ़ता है। अल्लाह ने कहा इन घरों में वो लोग होते हैं, रिजालुल ला तुलहीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह, इन घरों में वो अल्लाह के बंदे आया करते हैं जिनको तिजारत खरीदो फरोख अल्लाह तबारक व तआला के जिक्र से, नमाज कायम करने से गाफिल नहीं करती है। इन मस्जिदों में आने वाले जो बंदे होते हैं उनको अल्लाह ताला की नूर का नूर हिदायत यूं मिलता है कि वो नमाजों को आते जाते हुए ये सबक सीख कर जाते हैं कि उनकी तिजारत उन्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना करे, नमाज से गाफिल ना करे, अल्लाह के माल में जो हक जकात की शक्ल में है उसकी अदायगी से गाफिल ना करे। ये सारा सबक ऐसे बंदों को मिलता है, उन बंदों को मिलता है जो इन मस्जिदों में हाजिरी दिया करते हैं। और इतना ही नहीं, ये वो बंदे होते हैं यखाफून यौमन ततकल्लबु फीहिल कुलूब वल अबसार, जिस दिन लोगों की आंखें पथरा जाएंगी, दिल जम जाएंगे खौफ के मारे, यानी रोजे कियामत के दिल का खौफ इनके दिलों के अंदर ये मस्जिदें पैदा करेगी, आखिरत का खौफ पैदा करेगी, आखिरत का फिक्र, आखिरत की फिक्र पैदा करेगी, आखिरत में अल्लाह के सामने जवाबदही का यकीन और एहसास पैदा करेगी। इन मस्जिदों से ताल्लुक मजबूत करो कि यहीं से हम और आपको मिलेगा। और आगे अल्लाह ने फरमाया इतना ही नहीं, लियज़ियहुमुल्लाहु अहसना मा अमिलू वयज़ीदहुम मिन फज़लिही, इन मस्जिदों से ताल्लुक रखने वाले जो लोग होते हैं अल्लाह तबारक व तआला जो कुछ वो अमल करते हैं उसका बेहतरीन बदला भी देता है, वो यज़ीदहुम मिन फज़ली, अपने फजल से अल्लाह ताला और ज्यादा भी देता है। और आखिर में अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह जिसे चाहे बगैर हिसाबों किताब के रिज्क अता फरमाता है। मेरे भाइयों, इन मस्जिदों से ताल्लुक आज मेरी और आपकी दीमानी जरूरत है और आज मेरे और आपकी दुनियावी जरूरत भी है। इन मस्जिदों से ताल्लुक मेरे और आपके ईमान को सहारा देगा और इन मस्जिदों से ताल्लुक मेरे और आपकी इस दुनिया को भी सहारा देगा। भाइयों, माफ करें, आज हमारे हालात क्या हैं, हमारे हालात कैसे हैं? अगर हम और आप अपने हालात का जायजा लेकर देखें, मस्जिदों से सबसे कमजोर रिश्ता शायद आज हमारा होता नजर आ रहा है। बसाओकात ताज्जुब होता है, एक तबका तो वो है उम्मत के अंदर कि मस्जिदों में जुमा में भी इमाम के साथ बड़ी मुश्किल से एक रकात उनको मिल पाती, लेकिन मजारात में हाजिरी पाबंदी के साथ हफ्तावारी होती है। सुभान अल्लाह, इन्ना लिल्लाह, ये कैसा जुल्म है मस्जिदों के साथ कि मस्जिदों में जुमा की हाजिरी भी वक्त पर ना हो और मजारों पे हाजिरी पाबंदी के साथ हफ्तावारी चलती रहे, दुकानों पे हाजिरी, नौकरी पे हाजिरी, अपनी ड्यूटी पे हाजिरी वक्त पर हो लेकिन मस्जिदों में हाजिरी हमारी और आपकी ना हो, ये कैसी ईमानी जिंदगी मेरी और आपकी, ये मेरा और आपकी इस्लाम का कौन सा दर्जा है जहां मस्जिदों से हमारा ताल्लुक इतना कमजोर हो गया है? मेरे भाइयों, मैं आज आपको बताऊं कि आज हमारे हालात मस्जिद से ताल्लुक के मामले में कहां खड़े हैं। आप देखो, हमारे अपने बचपन में हम देखा करते थे और आपने भी देखा है कि पुराना जमाना ये था कि जब मस्जिद में आप चले जाते 12 घंटे 24 घंटे, किसी वक्त 4-6 बुजुर्ग कम से कम मस्जिदों के अंदर रहा करते, बुजुर्गों के अलावा बसा औकात नौजवान भी मस्जिदों में मिला करते थे। आज ये सूरत हाल है कि मस्जिदों में बूढ़े भी नजर नहीं आते, अल्लाह रहम फरमाए हमारी मस्जिदों का ये हाल है। वजह क्या है? पुराने जमाने में मसला ये था कि एक आदमी अपने बुढ़ापे में चला जाता,
वो समझता मैंने अपने बच्चों की जिम्मेदारी पूरी कर ली है, मैंने अपने कारोबार वगैरह के मामला ठीक कर दिए हैं, अब मेरा वक्त जितना मस्जिद में गुजरेगा उतना अच्छा है। लोग मस्जिदों में वक्त गुजारा करते, नमाजों की पाबंदी किया करते। ये हमारी और आपकी मस्जिदों की शनाख्त थी कि हमारी मस्जिदें कम अज कम 10-15 लोग, 8-10 लोगों से आबाद रहा करती थी। कुछ ऐसे भी लोग हुआ करते थे नमाज़े जोहर में आ जाते, असर पढ़ के वापस जाते। कुछ बुजुर्ग ऐसे थे दोपहर का खाना खा के नमाज में हाजिर होते, नमाज़े ईशा के बाद या मगरिब के बाद रुखसत हुआ करते थे। आज ये सारी चीज़ें हमारी मस्जिदों से रुखसत हो गई हैं। वजह क्या है भाइयों, वजह क्या है? वजह यह है कि हम और आपने मस्जिदों से ताल्लुक की उस अहमियत को नजरअंदाज कर दी। हम भुला बैठे हैं कि मस्जिदों से ताल्लुक कितना जरूरी है हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर। मेरे भाइयों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस मरवी है, ज़ईफ़ रिवायत है, लेकिन इस हदीस का जो माना है, जो आयत मैंने अभी पढ़ी कि मस्जिदों को आबाद करने वाले कौन होते हैं, उसकी रोशनी में यह माना सही नजर आता है। नबी अलैहिस्सलाम के अल्फाज ये थे, सनद ज़ईफ़ है, लेकिन अल्फाज ये थे, अल्लाह के नबी कहते थे कि जब तुम किसी आदमी को मस्जिद में आता जाता देखो, उसके ईमान वाला होने की गवाही दे दो। आप देखो, ये ईमान वाला होने की अलामत का करार पाती थी। और यही बात कुरान की आयत में अल्लाह ने कही ना, इन्नमा यअमुरु मसाजिदल्लाहि मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अकाम अस्सलात व आता अज़्ज़का व लम यख्शा इल्लल्लाह। आज हमारे बुजुर्गों का ताल्लुक नहीं रहेगा। ये हमारे बुजुर्गों की मस्जिद में हाजिरी याद दिलाती थी असलाफ की। सलफ सालिहीन में से कई ऐसे थे जिनका लकब था जारुल्लाह, ये अल्लाह के पड़ोसी। क्या मतलब? घरों में, अल्लाह ताला के घरों में अपना वक्त गुजारते हैं, ज्यादा वक्त इनका अल्लाह के घरों में गुजरता है। बास के बारे में लकब दिया गया, ये हमामतुल मस्जिद, ये मस्जिद का कबूतर है। जिस तरह कहीं भी कबूतर जाए अपने ठिकाने वापस लौट कर आता है, इनका असल ठिकाना मस्जिद है। ये जरूरत पर जाते भी हैं तो वापस लौट कर आते हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु को इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह ने हमामतुल मस्जिद का लकब दिया। ये हमारे और आपके असलाफ थे, मस्जिदों से ऐसा ताल्लुक उनका हुआ करता। आज हमारा नहीं रह गया, आज हमारा ये ताल्लुक बाकी नहीं रह गया। ये तो हुई बात हमारे अपने बुजुर्गों की। हमारे और आपके नौजवानों और मुआशरों का मामला क्या है? पुराना दौर था, हमारे अपने बुजुर्ग देखकर घर देखा करते रहने के लिए, तो पहले देखा करते कि उस मोहल्ले में घर ले जिस मोहल्ले में मस्जिद हो, न सिर्फ मस्जिद हो, मस्जिद करीब हो, मस्जिद के करीब घर ढूंढा करते थे। और आज का हमारा अपना फैशन क्या है, हमारा और आपका कल्चर और तहजीब क्या है, हम किस रुख पे जा रहे हैं? ढूंढते वो मोहल्ले हैं जहां अजान की आवाज तक भी नहीं पहुंच पाती है। मस्जिद तो दूर की बात है, अजान की आवाज भी उनके दरवाजे पे दस्तक ना दे, उनके कानों पे दस्तक ना दे। आज हमें वैसे घर पसंद आते हैं। क्या हमने नबी अलैहिस्सलाम की इस बात का मतलब समझा कि नबी अलैहिस्सलाम ने कहा जब बस्तियां बसाओ, अपने आप मोहल्ले बसाओ तो मस्जिदें बनाया करो? इसका एक मफहूम यह भी है कि घर ढूंढा करो, तलाश किया करो, तो इसका भी ख्याल रखा करो कि मस्जिदें करीब होनी चाहिए, यह भी तो होना चाहिए। आज हमारी और आपकी जिंदगी में यह बात खत्म हो गई। आज तो लोग ये समझते हैं ये पुराने दौर की बातें हैं। ईमान कभी पुराना नहीं होता, ईमान की ताजगी इसी में है कि मस्जिदों से अपना ताल्लुक मजबूत रखो। और अगर हम बात करें अपनी नई नस्ल की, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, आज हमारे बच्चे हमारी मस्जिदों में नहीं हैं, आज हमारे बच्चे हमारी मस्जिदों में नहीं हैं। भाइयों, ये इतना बड़ा जुर्म है उम्मत के हक में, अपनी नौजवान नस्ल के हक में, अपने बच्चों के हक में, मस्जिदों से हमारे बच्चों का ताल्लुक ना होना। इससे बड़ा जुल्म शायद हमने अपने बच्चों पे आज के दौर में किया हो। आप यकीन करो भाइयों, इन मस्जिदों से ताल्लुक दीन और ईमान के तहफ्फुज के लिए जरूरी है। हम अपने बचपन में देखा करते, आपने भी देखा है कि जब नमाज खड़ी होती, आधी सफ अगर एक सफ दो सफ मर्दों की है, पीछे बच्चों की कम से कम आधी सफ हुआ करती, बसा औकात एक सफ बच्चे हुआ करते थे। आज तो पूरी मस्जिद में 2 से 3 बच्चे नजर आ जाएं तो बहुत बड़ी बात है। ये सच है, इस्लामी तालीमात की रोशनी में इस बात का ख्याल रखना चाहिए। इंतहाई छोटे बच्चे जो लोगों की नमाजों में खलल डालें, उनको लाने से परहेज करें, लेकिन लाएं तो उनको कंट्रोल में रखें, इसका ख्याल रखें। लेकिन इसका यह मतलब नहीं होना चाहिए कि मस्जिदों को से बच्चों को भगा दिया जाए या अलग कर दिया जाए। यह माहौल कुछ अच्छा माहौल नहीं है। भाइयों, नई नस्ल की तरबियत हमने अगर इसी अंदाज से की कि मस्जिदों से उनका ताल्लुक हमने नहीं जोड़ा, तो कल इनके दीन और ईमान की हिफाजत का एक बहुत बड़ा सहारा हमने उनसे छीन लिया है, हमने उनके ईमान के तहफ्फुज का बहुत बड़ा सहारा उनसे छीन लिया है। आज जरूरत इस बात की है कि अपने बच्चों को मस्जिदों से जोड़ने की हम और आप फिक्र करें। भाइयों देखो,
खास तौर पे मैं इस हवाले से भी जिक्र करना चाहूंगा, ये जो कोविड-19 के हालात गुजरे, 2 साल का अरसा तकरीबन मुकम्मल होने जा रहा है, तकरीबन 2 साल का अरसा मुकम्मल होने जा रहा है। हालात ऐसे थे कि बच्चे तो बच्चे, बुजुर्ग भी, बड़े भी, जवान भी मस्जिदों से दूर थे, असबाब जो भी रहे हो। और अभी भी ये इम्कान है, अल्लाह ना करे कि मर्ज दूसरी शक्ल में दोबारा आने के खतरात महसूस किए जा रहे हैं। लेकिन जो बात मैं आपके सामने याद दहानी के तौर पे कहना चाहता हूं, इन्हीं बिगड़ते संभलते हालात में हम अपनी तिजारतों को संभालने की कोशिश कर रहे हैं, इन्हीं बिगड़ते संभलते हालात में हम अपने मामूलात जिंदगी को पुराने डगर पर वापस लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये कोशिश ये भी तो होनी चाहिए इन्हीं बिगड़ते संभलते हालात में मस्जिदों से हमारे ताल्लुक को भी मजबूत करने की फिक्र हमें करनी चाहिए। हम अपनी दुनिया की तिजारत को संभालने की कोशिश कर रहे हैं, अपने कारोबार को संभालने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर मस्जिदों से हमारे ताल्लुक का मुहासबा हम कब करेंगे? क्या पता ये हालात गुजरने से पहले मोहलत हमारी खत्म हो जाए, तो क्या दुनिया से ऐसे ही रुखसत होंगे कि मस्जिद से हमारा कोई ताल्लुक नहीं था? क्या दुनिया से हम ऐसे ही जाएंगे कि मस्जिदों से हमारा ताल्लुक कमजोर था? क्या अल्लाह ताला अगर बुला ले, बुलावा आ जाए तो हम ऐसे ही जाएंगे कि हम मस्जिद वाले नहीं थे, मस्जिदों से हमारा रिश्ता नहीं था? भाइयों, सब जहां संभाल रहे हो, मस्जिदों से अपने ताल्लुक को भी संभालने की कोशिश करो, फिक्र करो कि इन मस्जिदों से ताल्लुक मेरे और आपके दीन और ईमान की हिफाजत का जरिया है। मेरे भाइयों, मैं आपके सामने गुफ्तगू खत्म करने से पहले एक अमली मिसाल जिक्र करना चाहता हूं। हमारे अपने कुछ साथी गैर मुस्लिमों में दावत और तबलीग का काम करने वाले कुछ साथी आंध्रा के उन इलाकों में जब गए जिन इलाकों में इर्तिदाद आम है, यानी लोग गैर मुस्लिम हो गए, दीन से फिर गए, मुर्तद हो गए, इर्तिदाद फैला हुआ है, नाम उनका मुसलमानों वाला होता है, नाम मुसलमानों वाला होता है और मरने के बाद जलाने के बजाय मुर्दों को दफन किया करते हैं, यही दो चीजें उनके अंदर बाकी हैं, और कहीं कहीं किसी के अंदर बाकी है तो निकाह के नाम पर, शादी ब्याह के नाम पर निकाह करते हैं। सिर्फ 3 चीजें उनके पास, इसके अलावा उनकी जिंदगी में कुछ बाकी नहीं। घरों में बुत भी हैं, पूजा भी करते हैं, मुसलमान और गैर मुस्लिम में कोई फर्क नहीं, नमाज का तो सवाल ही नहीं, दूसरी किसी चीज का कोई सवाल नहीं, सिर्फ 3 बातें उनके अंदर बाकी रह गई। ऐसे इलाकों में जब उन लोगों ने काम करना शुरू किया तो उन्होंने अपना जायजा, एक रिपोर्ट उन्होंने पेश की, उसको आपको सामने रखता हूं। वो ये कहते हैं कि हम अंदरूनी करियों में गए, बड़े शहरों की बात नहीं, करिया, अंदर करिया और करिए जो बिल्कुल आबादी, बड़ी आबादियों से दूर है, ऐसे करियों में जब गए हमने एक वाज़े फर्क देखा, और वो फर्क ये था कि जिन करियों के अंदर बराए नाम सही मस्जिद है, बराए नाम सही मस्जिद है, वहां कम से कम कुछ लोग मुसलमान बाकी है, और जिन करियों के अंदर मस्जिद नहीं है वहां पूरे के पूरे लोग मुर्तद हो चुके हैं। मेरे भाइयों, ये दुनिया की वाकई मिसाल है, प्रैक्टिकल मिसाल है, जो बताती है कि इस मस्जिद को अल्लाह ताला ने कितने बड़े खैर का जरिया बनाया है। मस्जिदों को शाइरुल्लाह कहा जाता है, ये अल्लाह ताला के दीन की अलामत है, ये मस्जिदें मेरे और आपके दीन की इमानत के, दीन की हिफाजत की जमानत बनती हैं, मेरे और आपके दीन और ईमान की हिफाजत का जरिया बनती हैं। इन मस्जिदों को आबाद रखो और इन मस्जिदों से अपने ताल्लुक को जोड़े रखने की कोशिश करो। और भाइयों, जहां हम हर एक मामले को संभालते हैं वहां मस्जिदों के मामले को भी सुधारने संवारने की फिक्र करो। मैं अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस से करना चाहता हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, احب البلاد الى الله مساجدها وابغض البلاد الى الله اسواقها। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रूए जमीन में अल्लाह के नजदीक सबसे पसंदीदा मुकाम, सबसे चहीता मुकाम अगर है तो अल्लाह ताला की मस्जिदें हैं, और अगर रूए जमीन में अल्लाह ताला के नजदीक सबसे नापसंदीदा मुकाम अगर है तो वह बाजार हैं। अहले इल्म ने लिखा कि इसकी वजह यह है कि मस्जिदें वो मुकाम हैं जहां अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र होता है, जहां अल्लाह तबारक व तआला की इबादत होती है, जहां आकर आदमी अपने ईमान को ताजा करता है, जहां आकर आदमी अपने ईमान को मजबूत करता है, और बाजार वो मुकाम है जहां झूठ होता है, धोखा होता है, लोग एक दूसरे के साथ कमी बेशी करते हैं, नापतोल में कमी करते हैं, उसलिए अल्लाह ताला के नजदीक वो नापसंदीदा मुकाम। और वहीं बाजार इल्म ने यह भी लिखा कि मस्जिद वो मुकाम है जहां जितना अपने आप को रोक सकते हो रोको, और बाजार वो मुकाम है जहां बकदरे जरूरत ही रहा करो। आप दुकानदार हैं, ताजिर भी हैं, तो बाजार आपका पसंदीदा मुकाम नहीं होना चाहिए, वह आपके कारोबार का मुकाम है, वह आपकी रोजी रोटी का मुकाम है,
आप चाहें तो 18 घंटे वक्त लगाएं, लेकिन जितनी वहां जरूरत है उतना वक्त लगाएं, उसके बाद आपका असल रिश्ता, असल ताल्लुक मस्जिदों से होना चाहिए। और भाइयों यकीन मानो, जिस ताजिर का ताल्लुक मस्जिद से बड़ा गहरा होता है ना, वो बाजार के हजार फितनों से बचा लिया जाता है। जिस ताजिर का ताल्लुक मस्जिदों से गहरा होता है, वो बाजार की हजार खराबी, बाजार में होने वाले हजार गलतियां, बाजार में होने वाले हजार गुनाहों से अपने आप को बचा लेता है। इस हिकमत को समझो, अपने आप को, अपने खानदान को, अपने बच्चों को और अपने समाज और माशरे के मुसलमानों को मस्जिदों से जोड़ने की एक फिक्र करो, एक मुहिम चलाओ आपस में, एक दूसरे को तरगीब दिलाओ, एक दूसरे के अंदर यह एहसास पैदा करो कि हम मस्जिदों से अपना रिश्ता मजबूत करें, इसलिए कि हमारा मस्जिदों से ताल्लुक हमारे दीन और ईमान की हिफाजत का जरिया है। और जिस आदमी का मस्जिदों से रिश्ता कमजोर होता है, आप तजर्बा भी करके देखें, जायजा लेकर लोगों का, जो जितना मस्जिद से दूर है ईमान उतना ही ज्यादा उसका आपको कमजोर नजर आएगा। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात और ख्वातीन को मस्जिदों से गहरा ताल्लुक रखने वाला मुसलमान बनाए, मस्जिदों से हमारे रिश्ते को मजबूत फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। हम में से जो परेशान है उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, हम में से जो लोग कर्जदार हैं उनके कर्ज की अदायगी के असबाब पैदा फरमाए। अल्लाह ताला माल के फितने से महफूज रखे, अल्लाह ताला दुनिया के फितनों से महफूज रखे, अल्लाह ताला दीन और ईमान की हिफाजत की फिक्र नसीब फरमाए, अल्लाह ताला अपने फजल व करम से हमारे दीन और ईमान की हिफाजत फरमा ले, और इस हालत में हमें अपने पास बुलाए कि हम अल्लाह ताला के बंदे रहें, ईमान वाले रहें, मुसलमान रहे। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।